إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. آج ہماری ایک کلاس تفسیر القرآن کی شروع کے حساب سے اگر دیکھیں تو 79 نمبر کلاس ہے، جس میں آج ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ نمل سے شروع کریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سننے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سورۃ نمل قرآن مجید کے اندر یہ سورت 27 نمبر پہ ہے، اور یہ سورت مکی سورت ہے، مکہ مکرمہ میں نازل ہونے والی سورتوں میں سے ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اس سورت میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سورت جن حروف مقطعات سے شروع ہے، طاسین، اور اس سے پچھلی سورت شعراء 3 حروف سے شروع ہے، طا سین میم، اور اس کے بعد والی سورت سورت قصص بھی 3 حروف مقطعات سے شامل ہے، طا سین میم. درمیان کی یہ سورت شامل ہے 2 حروف مقطعات سے، طا سین، اور یہ حروف مقطعات جب سورتوں کے شروع میں آتے ہیں تو یہاں مقصود ہے ان کا اس بات کو ثابت کرنا کہ یہ کلام اللہ کی طرف سے ہے، معجز ہے، اس طرح کا کوئی اور کلام نہیں بنا سکتا. باقی حروف مقطعات کا معنی اور مفہوم اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے، اور یہ حروف مقطعات قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کی حکمت یہ ہے، شاید یہ ہے کہ یہ ایک الگ ایسا انداز ہے کہ عرب پہلے اس انداز سے واقف نہیں تھے، پہلے اس انداز کو جانتے نہیں تھے، گویا کہ بیان اس انداز سے ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ایک ایسے انوکھے انداز سے ہے کہ اس طرح کا کلام تم نہیں بنا سکتے ہو. ویسے ایک معلومات کے لیے، ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی چیز بہت بڑی چیز ہے، معلومات کے لیے اللہ تعالیٰ کی بہت ساری حکمتیں ہو سکتی ہیں، لازمی نہیں ہے کہ ہر چیز اتفاق سے ہو. اس سورت کے شروع میں جو طاسین موجود ہے، 2 حروف مقطعات، طا، یہ اگر اس سورت کے اندر حرف طا کو جمع کیا جائے تو وہ 27 دفعہ بنتا ہے، اور اس سورت کا نمبر شروع سے لے کے بھی 27 ہے، 27 نمبر پہ ہے. اور اگر اس سورت کے سین حرف اس میں سے جمع کیا جائے، 93 آیات جو ہیں وہ اس کی آیات ہیں، اور اگر سین کو اس میں سے جمع کیا جائے تو وہ بھی 93 دفعہ ہے. یعنی سورت کے شروع میں جو تا سین ہے، تا کو اگر گنا جائے اس سورت کے اندر تو وہ 27 دفعہ ہے، اور سورت کا نمبر شروع سے 27 دفعہ پہ آ رہا ہے. اور اگر سین کو اس سورت کے اندر سے گنا جائے تو وہ 93 دفعہ آتا ہے، اور سورت کی آیات بھی 93 ہیں. یہ اتفاق ہے یا اس میں اللہ کی طرف سے کوئی حکمت ہے؟ واللہ اعلم بالصواب. یہ حروف مقطعات ہیں جن کا معنی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. آگے اللہ تعالی نے فرمایا ہے کہ تلک آیات الکتاب و قرآن مبین، یہ آیات ہیں القرآن کی اور کتاب مبین کی. اچھا، اگر پچھلی سورت پہ غور کریں جو اس سے پیچھے سورت شعراء آئی تھی، تو اس کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا تلک آیات الکتاب المبین، اور اگر اس کے بعد والی سورت قصص پہ دیکھا جائے تو وہاں پر بھی سیم الفاظ ہیں، تلک آیات الکتاب المبین. یعنی اگر اس سے پچھلی سورت پہ دیکھ لیں تو وہاں پہ بھی تلک آیات الکتاب المبین ہے،
और अगली सूरत पे भी देखें तो तिलका आयातुल किताबिल मुबीन है, और दरमियान में ये सूरत देखे जाएं तो यहां पे अल्लाह ताला ने इजाफा किया है अल कुरान का, और किताब को नाकिरा लेके आया गया है। और गुज़श्ता सबक में इस बात की यानी पिछली सूरत के शुरू में वजाहत की थी कि तिलका आयात जब इशारा होता है बईद की तरफ, एक ऐसी चीज की तरफ जो सामने हो, तो उससे मकसद होता है कि अजमत देना और बढ़ाई बयान करना। तिलका आयात गोया कि ये अजीम आयात हैं अल कुरान की, कुरान मजीद का अल कुरान भी है और कुरान मजीद किताब भी है। कुरान का ताल्लुक है उसके पढ़ने के साथ पढ़ा जाने वाला, और किताब का ताल्लुक है उसकी लिखत के साथ। कुरान किताब भी है, लिखा हुआ है, और कुरान जो है ये पढ़ा भी जाने वाली सबसे बड़ी किताब है जो कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा जिसको पढ़ा जा रहा है वो भी कुरान मजीद है। और इसी तरह ये किताब भी अल्लाह ताला की तरफ से लौहे महफूज से नाजिल की गई है, इस किताब को भी किताब की सूरत में लिखा हुआ है। तो कुरान मजीद की दोनों सिफात हैं, और दोनों सिफात बयान की गई हैं कि ये आयात उस कुरान की हैं जो पढ़े जाने वाली किताब है, और किताब मुबीन की आयात हैं। मुबीन वाज़े खुद भी है और वाज़े आगे करने वाली भी है। ये पीछे भी सूरत शौरा में पढ़ा था आयातुल किताबिल मुबीन। मुबीन ये मुफ़इल के वजन पे है जिसका माना है कि बयान करने वाली वाज़े किताब की आयात है जो बयान कर रही है हक और बातिल को, सही और गलत को, और ये उस किताब की आयात है जो अल कुरान भी है, जो जिसे सबसे ज्यादा जो है वो पढ़ा जाता है, ये उस किताब की आयात है। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया हुदा व बुशरा लिल मोमिनीन, और ये हिदायत है और खुशखबरी है लिल मोमिनीन ईमान वालों के लिए। यानी गोया के सूरत का आगाज इस बात से हो रहा है, बयान इस बात का है कि लोगों ये जो तुम्हारे ऊपर पढ़ा जा रहा है ये आयात हैं कुरान मजीद की और किताब मुबीन की, और इसी तरह हिदायत है और खुशखबरी है ईमान वालों के लिए। और अगर याद हो आप लोगों को तो जब हमने कुरान मजीद के शुरू में सूरत बकरा को पढ़ा था, और वहां पे हमने इस चीज को पढ़ा था कि अल्लाह ताला का ये फरमाना ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकीन के लिए हिदायत है। वहां पे शायद इस बात को तफसील से बयान कर दिया गया था कि हुदल लिल मुत्तकीन का माना यह है कि एक है हिदायत बमाना रास्ता दिखाना, और एक है हिदायत बमाना रास्ते पे चला देना। और वहां पे ये चीज भी तफसील के साथ बयान हुई थी कि अल्लाह ताला ने इंसान को कितना इख्तियार दिया है, और इस बात को समझाने के लिए मैंने एक कौल पेश किया था। पूछता है कि इंसान को अल्लाह ने कितना इख्तियार दिया है, तो उसे कहा गया कि अपना एक पांव ऊपर उठाओ। जब उसने अपना एक पांव ऊपर उठाया तो उसे कहा कि दूसरा उठाओ। उसने कहा मैं दूसरा कैसे उठा सकता हूं, एक पांव तो मैंने उठा लिया, दूसरा मैं कैसे उठाऊं। तो बताया गया कि अल्लाह ताला ने इंसान को इतना इख्तियार दिया है कि एक कदम उठाना तेरे जिम्मे है, दूसरा कदम उठवाना हिम्मत करता है कि मैं सही रास्ते पे चलूं, ये इंसान की जिम्मेदारी है, और ये इंसान को इख्तियार दिया गया है कि हक को चुन ले या बातिल को चुन ले। चुनना इख्तियार करना इंसान के हक में है। फिर ये जब चुन लेता है, इख्तियार कर लेता है, चॉइस कर लेता है कि मैंने इस मुस्तकीम पर रास्ते पे चलना है, उसके बाद जब पहला कदम उठा लेता है तो फिर अल्लाह की तरफ से तौफीक होती है, रहमत होती है, हिदायत होती है, उस बुनियाद पे ये इंसान अपने उस अमल को पूरा करता है। गोया कि ये कुरान मजीद हिदायत है मोमिनों के लिए, इस माने में कि ईमान वालों को तौफीक मिलती है जब वो मोमिन हो गए, अल्लाह के बंदे हो गए, अब नमाज पढ़ रहे हैं अल्लाह की रहमत से, कुरान मजीद पढ़ रहे हैं अल्लाह की रहमत से, सारे नेक आमाल जो हम कर रहे हैं
वो अल्लाह के फजलो करम से कर रहे हैं। मेरा इसमें कोई कमाल नहीं है कि मैं नमाज पढ़ रहा हूं, अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे रहा है। वो तौफीक आती है मेरे उसको इख्तियार कर लेने के बाद। ऐसा नहीं है कि इंसान कहे कि चलो जी जब अल्लाह को मर्जी होगी मुझसे नमाज पढ़वा लेगा। नहीं, पहले कोशिश करनी है और रिजल्ट अल्लाह ताला देता है। वो जो कोशिश के लिए इब्तिदा कर देनी है ये इंसान का इख्तियार है, फिर अमल पूरा करवाना ये अल्लाह के फजल करम से होता है, जिसको हम तौफीक के माने में कहते हैं। और ये माना होता है हुदल लिल मुत्तकीन का, कि ये आयात ये कुरान मजीद मुत्तकीन के लिए सिर्फ हिदायत है बमाना तौफीक के, लेकिन रास्ता दिखाने के तो सबके लिए है, चाहे कोई मोमिन है चाहे कोई काफिर है, सबको ये रास्ता दिखाता है, सबको रास्ता बतलाता है। लेकिन उस पे जो तौफीक मिलती है वो पहली कोशिश के बाद वो ईमान वालों को। तो अल्लाह ताला ने यहां पे बताया है कि आयातुल कुरानी व किताब मुबीन, ये आयात हैं कुरान मजीद की, कुरान की और किताब, रोशन किताब की, वाजे किताब की, और ये हिदायत है। व बुशरा लिल मुमिनीन, और खुशखबरी है ईमान वालों के लिए, गोया कि दूसरे लोगों के लिए जो ईमान नहीं लाए हैं उनके लिए खुशखबरी नहीं है, और ईमान वालों के लिए हिदायत है बमाना तौफीक के, कि अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हें तौफीक मिल रही है कि तुम नेक आमाल कर रहे हो, नमाज पढ़ रहे हो, रोजा रख रहे हो, हज कर रहे हो, ये महज अल्लाह ताला की तौफीक से पूरे कर रहे हो। वह बुशरा लिल मोमिनीन, अब वो मोमिन कौन है, कौन है ईमान वाले? हर कोई कह देता है कि मैं मोमिन हूं, नहीं, देखिए ये कह देना कि मैं मोमिन हूं और दूसरे मोमिन है, किसी इंसान के सोच से इंसान ये नहीं कह सकता कि चूंकि मैं अपने आप को मोमिन समझता हूं तो मैं वाकईतन मोमिन हूं, ऐसा नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईमान वाले कौन है, अल्लज़ीन युकीमून अस्सलाता व युतून अज़्ज़काता व हुम बिल आखिरति हुम यूकिनून। अगर आप गौर करें इस आयत पे तो ये जो सूरत बकरा के शुरू में बयान हुआ था उसका खुलासा है। वहां पे अल्लाह ताला ने फरमाया था अल्लज़ीन युमिनून बिल गैबी व युकीमून अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون। यहां पे अल्लाह ताला ने उसका खुलासा बयान फरमाया, हुदा व बुशरा للمؤمنين, ये खुशखबरी है, उस खुशखबरी में जो है ईमान वालों के लिए है। तो ईमान वाले कौन हो सकते हैं, यहां पे पहली सिफत उनकी ये बयान की गई है कि الذين يقيمون الصلاة, खुशखबरी और हिदायत है उन ईमान वालों के लिए जिनकी पहली सिफत यह है कि वो नमाज को कायम करते हों। और ये हम पीछे जान चुके हैं कि नमाज का पढ़ना और नमाज का कायम करना इन दोनों में फर्क है। नमाज वो भी पढ़ता है जो एक पढ़ के चार नमाजें छोड़ देता है, या चार पढ़ के एक छोड़ देता है वो भी नमाज पढ़ता है, और वो भी नमाज पढ़ता है जो दो मिनट में चार रकतें पढ़ लेता है, यानी एक मिनट के अंदर उसकी दो रकतें पूरी हो जाती हैं, वो भी नमाज पढ़ता है। लेकिन नमाज कायम वो करता है जो पांचों नमाजों को खालिस अल्लाह के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, सही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक पढ़ता है, वो नमाज को कायम करता है। अल्लाह ताला ने यह नहीं कहा के सल्लू नमाज पढ़ो, अरबी में सलात के लिए सल्ला युसल्ली बोला जाता है, सलात बोला जाता है, युसल्लू ना बोला जाता है। लेकिन अल्लाह ने इस इबादत को दो लफ्जों में बयान किया है, अल्लज़ीना युकीमूना सलाता, अकीमिस सलाता, युकीमिस सलाता। हमेशा नमाज से जब नमाज मुराद ली है तो उसको इकामत के साथ जोड़ा है कि ईमान वाले वो हैं, हर एक ईमान वाला नहीं है, जिसके लिए कुरान मजीद हिदायत है, जिसके लिए कुरान मजीद खुशखबरी है, उस ईमान वाले के लिए है। नंबर एक, नमाज को कायम करता हो। दूसरे नंबर पे वयुतून ज़कात, के वो ईमान वाले जो ज़कात अदा करते हैं। और वैसे भी
اس آیت پہ اگلی چیز بھی ساتھ بیان کر دوں تاکہ ہم اس پہ غور کر لیتے ہیں. اس میں یؤتون الزکاۃ میں اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کا ذکر کیا جو کہ ایک مخصوص مال پہ مخصوص جب نصاب پورا ہو جاتا ہے تو اس میں سے اتنی زکوٰۃ دینا یہ فرض ہے، فرض عبادت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اور تیسری صفت بیان کی ہے وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پہ وہ یقین رکھتے ہوں. غور کریں اس آیت پہ تو اللہ تعالیٰ نے تین چیزیں بیان کی ہیں. اب تین چیزوں کی ترتیب اپنے انداز سے، پہلی چیز نماز قائم کرنا جس میں ساری بدنی عبادات شامل ہیں، دوسرے نمبر پہ یوتون الزکاۃ میں جب فرض زکات ادا کریں گے تو نوافل صدقات اس میں گویا کہ وہ مالی عبادات، وبالآخرت ہم یوقنون میں اعتقاد عقیدہ درست جو آخرت پہ یقین رکھتا ہے وہ یقیناً اللہ کی ذات پہ اللہ کی وحدانیت پہ یقین رکھتا ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ عقیدہ پہلے ہے اور نماز اور زکات بعد میں ہے، لیکن چونکہ پیچھے ایمان کا ذکر ہو چکا ہے ہدن و بشرا للمؤمنین، ایمان والے وہی ہوتے ہیں جو اللہ پہ ایمان لاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لاتے ہیں، وہ اس میں آگے. اب اس کی مزید تاکید آئی ہے تو اس آیت میں گویا کہ یہ بتا دیا گیا کہ لوگوں قرآن مجید اللہ تعالی کی طرف سے آیات ہیں، روشن کتاب ہے، لیکن یہ کتاب ہدایت دے رہی ہے، رہنمائی کر رہی ہے اور توفیق دے رہی ہے اور خوشخبری دے رہی ہے ان ایمان والوں کو جو نماز کو قائم کر رہے ہیں، جو زکوٰۃ ادا کر رہے ہیں اور اللہ کے سامنے قیامت والے دن پیش ہونے پہ وہ یقین رکھتے ہیں. پھر آگے جب اس بات ہوتا ہے نا تو اس کی نفی بھی، جب وہ تعرف الاشیاء بھی ازدادیہا کہ چیز کو اس کے اپوزٹ سے پہچانا جاتا ہے، تو اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان الذین لا یؤمنون بالآخرہ، اب جو لوگ آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے ہیں وہ کون ہیں، کس طرح کے ہیں وہ لوگ، ان کا انجام کیا ہے؟ فرمایا ان الذین لا یؤمنون بالآخرہ زینا لہم اعمالہم، جو لوگ آخرت پہ یقین نہیں رکھتے ہیں ان کے لیے ہم نے زینا، تو ان کے لیے مزین کر دیا گیا ہے، مزین قرار دیے گئے ہیں اعمالہم، ان کے اعمال ان کے کام، فہم یعمہون، پس وہ بھٹک رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو لوگ آخرت پہ ایمان نہیں لاتے ہیں، دیکھے انسان کے لیے جڑ کی بات یہ ہے کہ انسان صحیح کام تب کرتا ہے جب اسے یہ یقین آ جائے کہ ایک نہ ایک دن میں نے رب کے سامنے جا کے کھڑا ہونا ہے، ایک نہ ایک دن میں نے اپنے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور جو کچھ میں کر رہا ہوں اس کا میں نے جواب دینا ہے. تو اس جواب کے لیے اس جس کا آخرت کا خوف ہوگا تب وہ سارے کے سارے اعمال کرتا ہے. اب یہ جو لوگ آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے، متقین کے لیے ہدایت بھی ہے، متقین اور مومنوں کے لیے خوشخبری بھی ہے. اب جو لوگ آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے ہیں زینا لہم اعمالہم، ان کے اعمال مزین ہیں ان کے لیے، یعنی جو کچھ وہ کر رہے ہیں نا وہ ان کو بڑا خوش ہیں اس کے اندر. اب ایمان والے جو ہوتے ہیں وہ عمل کر کے بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جو لوگ آخرت پہ یقین نہیں رکھ رہے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جتنے ہم اچھے ہیں اتنا کوئی اچھا ہی نہیں ہے، اپنی برائی کو اچھا سمجھ رہے ہوتے ہیں. فہم یعمہون، فرمایا بس وہ بھٹکتے پھر رہے ہیں. تو گویا کہ اس بات کو سمجھ لیں جس انسان کی زندگی میں، نوٹ کریں اس کو میں تھوڑا سا الٹ کر کے بتا رہا ہوں، جس انسان کی زندگی میں برائی ہی برائی ہے اور وہ سمجھ رہا ہے کہ مجھ سے اچھا کوئی ہے نہیں ہے، برائی ہی برائی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ مجھ سے اچھا کون ہو سکتا ہے، یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ جب یہ اس کا نظریہ آ رہا ہے تو سمجھ لیجئے وہ آخرت پہ یقین نہیں رکھتا ہے. اس لیے کہ ان الذین لا یؤمنون بالآخرہ، جو آخرت پہ ایمان نہیں لاتے ہیں، دنیا کے کام، دنیا کی چیزیں یہ ان کے لیے جو ہے وہ مزین ہیں، خوبصورت ہیں، سب کچھ ہیں، اور یہ لوگ اپنے
भटकते फिर रहे हैं, कोई इनके सामने रास्ता नहीं है, कोई मनहज नहीं है, बस जिधर फायदा मिला उधर जो है वो निकल पड़े। अब इनका अंजाम क्या है? उलाइकल्लज़ीना लहुम सूउल अज़ाब, उलाइकल्लज़ीना लहुम सूउल अज़ाब वहुम फिल आखिरति हुमुल अख़सरून। यही हैं वो लोग फरमाया कि जिनके लिए बहुत बुरा अज़ाब है, लहुम सूउल अज़ाब वहुम फिल आखिरति हुमुल अख़सरून, और आखिरत में यही लोग सबसे ज्यादा खसारा पाने वाले हैं, सबसे ज्यादा नुकसान उठाने वाला। अक्सर एक होता है खासिर और एक होता है अक्सर, इसमें तफजील फाइल, और एक होता है अफाल, एक होता है नासिर और एक होता है अंसर, एक होता है आलिम और एक होता है आलम, एक होता है फाजिल और एक होता है अफजल। ये जो अफजल होता है इसको इसमें तफजील कहा जाता है। इसमें तफजील को उमूमन मुजाफ करके या मिन के साथ इस्तेमाल किया जाता है या अलिफ लाम के साथ। जब अलिफ लाम के साथ इस्तेमाल किया जाता है तो उसमें और मुबालगा आ जाता है, जैसे यहां पे अक्सर से अल अक्सरून। अब यहां पे अल्लाह ताला ने फरमाया कि यही लोग हैं जिनके लिए बुरा अजाब है और यही लोग हैं आखरत में सबसे ज्यादा नुकसान उठाने वाले। तो इन पांच आयात में जो असल मकसूद है वो ये था, तिल्क आयातुल कुरान व किताब मुबीन। पहला आयत का उन्वान है यानी इस सूरत की इब्तिदा का पहला सबक यह है, स्टेटमेंट यह है, तिल्क आयातुल कुरान व किताब मुबीन। बस बाकी हुदा व बुशरा लिल मुमिनीन अल्लज़ीना युकीमूना सलाता व युतूना ज़कता व हुम बिल आखिरति हुम यूक़िनून इन्नल्लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति زَيَّنَّا لَهُمْ أَعْمَالَهُمْ فَهُمْ يَعْمَهُونَ أُولَئِكَ لَهُمْ سُوءُ الْعَذَابِ وَهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمُ الْأَخْسَرُونَ। ये कलाम ज़िमनन आ गया है। अब वो जो पहला स्टेटमेंट था तिल्का आयातुल कुरान व किताब मुबीन, अब वो आगे चलता है। अल्लाह ताला ने आगे फरमाया وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ। जरा गौर कीजिए, पहले आ गया कि तिल्क आयातुल कुरान व किताब मुबीन, ये आयात हैं कुरान मजीद की और किताब मुबीन रोशन किताब की, और बेशक आप लतुलक्कल कुरान, आप जो है हासिल कर रहे हैं इस कुरान मजीद को, आप इस कुरान मजीद को सीख रहे हैं। लतुलक्का तुलक्का यानी आपको बताया जा रहा, जब कोई इंसान जो है नमाज के अंदर गलती कर लेता है तो कहते हैं पीछे से उसको लुकमा दिया गया। अब ये वो लुकमा नहीं होता जो कि खाना खाने के लिए जो हम मुंह में डालते हैं, वो भी लुकमा होता है। और लक्का नहीं उलक्किनू, इसका माना होता है किसी को जब इंसान फौत हो रहा होता है तो उसके लिए भी कहा जाता है कि इसको कलमे की तलकीन करें। तलकीन वो भी काफ से है, तो उसको कलमे की तलकीन की जाती। अब कलमे की तलकीन का क्या माना है कि उसको बताया जाता है। अब उसी में से है तो लक्का, आप सिखाए जा रहे हैं, और ये मजहूल का सीगा यानी आप बेशक आप जो को बताया जा रहा है, सिखलाया जा रहा है। और ये आयात उसी कुरान की और किताब मुबीन की हैं, और बेशक आप ये कुरान जो सिखाए जा रहे हैं कहां से आ रहा है? मिल्लदुन हकीमिन अलीम। गोए के सूरत का आगाज ये है तासीन मीम, तिल्क आयातुल कुरान व किताब मुबीन व इन्नका लतुलक्कल कुरान मिल्लदुन हकीमिन अलीम, और बेशक आपको ये कुरान मजीद आपको सिखाया जा रहा है मिल्लदुन उसकी तरफ से। लदुन का मना होता है तरफ, साइड, उसकी तरफ से, उस अल्लाह की तरफ से जो हकीम भी है और आलिम भी है, जो पूरी हिकमत वाला है, जो जानता है और उसको हर चीज का पता है और हर चीज को हिकमत के साथ उसने पूरा कर रखा है। ये उस अल्लाह की तरफ से आपको कलाम कुरान मजीद दिया गया है। अब जब ये अल्लाह ताला ने दिया, अब इसकी दलील क्या है कि ये कलाम आपको अल्लाह की तरफ से दिया जा रहा है? अब मैं वो चीज बयान करना चाह रहा हूं जो शुरू में जिसकी तरफ मैंने इशारा किया था, और वो इशारा ये है
کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے پچھلی سورت میں بھی یہ فرمایا کہ تِلْكَ آیَاتُ الْكِتَابِ الْمُبِينِ، اور اس سے اگلی سورت میں بھی کہا تِلْكَ آیَاتُ الْكِتَابِ الْمُبِينِ۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے تِلْكَ آیَاتُ الْقُرْآنِ وَكِتَابِ مُبِينِ، شاید حکمت یہ ہے کہ اِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ قرآن مجید کتاب کی شکل میں نہیں دیا گیا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید وحی قرآن اس پڑھے جانے والی آواز میں آپ کو دیا گیا ہے، تو وہ قرآن ہے، قرآن سے پڑھنے سے یہ قرآن نکلا ہوا ہے۔ یہ کتاب کا مطلب لکھت، لکھی ہوئی کتاب، اس کو یقیناً بعد میں بنایا گیا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے، لیکن جو انداز نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہ بشکل کتاب نہیں ہے، وہ بشکل قرآن یعنی بآواز قرآن، بے آواز اس انداز سے نازل ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے بیان کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے آگے یہ فرمانا تھا وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ۔ اب چونکہ لفظ قرآن آگے آنا تھا تو شروع کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کتاب مبین کے ساتھ اس قرآن مجید کو بھی ایڈ کر دیا کہ یہ آیات قرآن مجید کی ہیں اور یہی آیات کتاب مبین کی ہیں۔ اب یہاں سے ہمیں ایک بات سمجھ لینی چاہیے اور وہ یہ ہے کہ عربی زبان میں ایک ہوتا ہے معطوف علیہ اور ایک ہوتا ہے معطوف، یعنی درمیان میں جب اور آ جاتا ہے یہ اور یہ دو چیزوں میں، تو جو واو درمیان میں آ جاتا ہے اس کو حرف عطف کا، جیسے یہاں پہ کہا گیا کہ یہ قرآن اور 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 کتاب مبین کی آیات ہے۔ عموماً یہ ہوتا ہے کہ عطف اور معطوف دو الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں، اور جیسے سورت مائدہ کی آیت میں ہم نے اس آیت پہ کافی تفصیل کے ساتھ بات کی تھی، لیکن میں یہاں تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، اللہ کی طرف سے تمہارے پاس نور آ گیا ہے اور کتاب مبین آ گیا ہے۔ تو وہاں پہ یہ بتایا گیا تھا، عموماً یہ دلیل لی جاتی ہے کہ نور ایک الگ چیز ہے اور کتاب ایک الگ چیز ہے، گویا کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بصورت نور ہے اور کتاب آگے ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، کتاب قرآن مجید الگ ہے، گویا کہ آیت کہہ رہی ہے کہ اے لوگو تمہارے پاس نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور کی شکل میں بن کے آئے ہیں اور وہ قرآن مجید بھی لائے ہیں، اور دلیل یہ ہوتی ہے کہ عطف اور معطوف لغت میں سیم نہیں ہو سکتے، ایک چیز کہا جائے میں آیا اور میں آیا، یہ تو کیا بات ہے، اب انسان کہے کہ میں آیا اور میں آیا، تو میں اور دونوں ایک چیزیں تو نہیں نہ ہوتی ہیں، میں کہہ سکتا ہوں میں آیا اور فلاں آیا، میں گیا اور فلاں گیا، آپ آئے اور میں بھی آیا اور میں بھی، تو دونوں الگ الگ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن عربی زبان میں ایسا ہو سکتا ہے کہ دونوں سیم چیزیں ہوں عطف اور معطوف میں، لہذا وہاں پر بھی اس مسئلے کو تفصیل سے بتا دیا گیا تھا کہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، دونوں میں ایک ہی چیز مراد ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کا کلام قرآن مجید ہے، کیونکہ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہدی بہ اللہ، واحد کی ضمیر لا کے، کہ اللہ تعالیٰ اس ایک کے ذریعے ہدایت دیتا ہے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے وہی بات سمجھانا ہے کہ آیات القرآن اور آیات کتاب، ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے واو کے ساتھ جوڑا ہے اور دونوں ایک ہی چیز ہیں۔ تِلْكَ آیَاتُ الْقُرْآنِ وَكِتَابِ مُبِينِ، اور یہ روشن کتاب ہے، القرآن معرفہ ہے جبکہ کتاب نکرہ ہے، ٹھیک ہے، ال اس کے شروع میں نہیں آ رہا، پچھلی صورت اور اگلی صورت میں معرفہ ہے، تِلْكَ آیَاتُ الْكِتَابِ الْكِتَاب۔ اب یہاں پہ سورت النمل میں چونکہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس قرآن کو، کتاب مقصد نہیں ہے، اگرچہ کتاب کی شکل میں قرآن مجید مرتب ہو گیا، لیکن ٹارگٹ کیا گیا قرآن کو، چونکہ آگے اللہ تعالیٰ نے یہ سٹیٹمنٹ دینی تھی وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ، اس لئے اس قرآن کو معرفہ لایا گیا، آگے وکتاب مبین اس کو نکرہ لا گیا کہ یہ روشن کتاب ہے، ایک عام روشن بڑی کتاب ہے جس میں ہر طرح کی جو ہے وہ باتیں کی گئی ہیں،
इसलिए अब यहां एक चीज को मारिफा जिसको अहमियत देनी थी वो कुरान है, क्योंकि आगे चल के आयत नंबर 6 में अल्लाह ताला ने फरमाया وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ کہ یقیناً بے شک آپ کو لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ اسلام تاکید کے ساتھ کہ یقیناً آپ کو یہ سکھایا جا رہا ہے قرآن مجید مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ اس ذات کی طرف سے جو حکیم اور علیم ہے. اب اس کی دلیل کیا ہے؟ یہ قرآن اللہ کی طرف سے، اس کی کیا دلیل ہے؟ اب یہ دلائل میں اللہ تعالیٰ اس بات کے اندر دلائل دیتا ہے کہ پہلے اقوام کے واقعات بیان کر کے اور انبیاء کے واقعات بیان کر کے اس بات کی دلیل کے کہ یہ کتاب، یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے سکھایا جا رہا ہے اور اللہ کی طرف سے یہ اخبار اور خبریں دی جا رہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اب یہاں پہ واقعہ بیان فرمایا موسیٰ علیہ السلام کا. فرمایا اذ قال موسى لاهله اني انست نارا ساتيكم منها بخبر او اتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فرمایا کہ یاد کرو اذ قال، جب فرمایا تھا موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر والوں سے کیا کہا تھا، اني انست نارا، میں نے آگ جو ہے وہ دیکھی ہے. انست، انس یؤنس، جس کو ہم کہتے ہیں انس ہو جانا، محسوس کر لینا، یہ آنا سیو آنی سو انس بمانا دیکھنے کے ہے، معلوم ہونے کے ہے کہ میں نے آگ دیکھی ہے. سآتی کم منہا، میں وہاں سے کوئی خبر لے کے آتا ہوں. او آتی کم بشہاب قبسن، یا میں وہاں سے آگ کا کوئی سلگتا ہوا انگارہ لے کے آتا ہوں. شہاب قبس یعنی ایک سلگتا ہوا وہاں سے کوئی انگارہ لے کے آتا ہوں. لعلکم تصطلون، تاکہ اس سے جو ہے وہ کوئی گرمائش حاصل کی جائے، اس سے جو ہے وہ سینک تاپ، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں کہ آگ کو جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ تھوڑی سی گرمائش لینا، وہ تاکہ اس سے جو ہے وہ حاصل کر لو. یہ واقعہ اس وقت کا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا یہ واقعہ تفصیل کے ساتھ اگلی صورت قصص میں بیان ہوگا کہ موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے پاس سے نکل گئے اور مدین چلے گئے تو وہاں موسیٰ علیہ السلام بہت عرصہ رہتے ہیں، اور وہاں سے پھر موسیٰ علیہ السلام واپس جب آ رہے ہیں، راستے میں اپنے گھر والوں کے ساتھ ہیں اور کوہ طور کے پاس جب پہنچتے ہیں تو کوہ طور کی طرف آگ جو ہے وہ دیکھتے ہیں، تو گھر والوں کو بٹھا کے وہاں جاتے ہیں کہ وہاں سے شاید کوئی خبر مل جائے، یعنی کوئی راستہ بتانے والا مل جائے جس سے سمجھ آتی ہے کہ میں وہاں سے کوئی خبر لاؤں. کس چیز کی خبر لاؤں؟ کہ شاید اس موقع پہ موسیٰ علیہ السلام اپنے گھر والوں کے ساتھ تھے، رات کا ٹائم تھا، آگے راستہ کلیئر نہیں تھا کہ آگ جل رہی ہے تو وہاں پہ کوئی لوگ ہوں گے، کہ وہاں سے میں راستہ پوچھ کے آتا ہوں یا وہاں سے کچھ آگ لے کے آتا ہوں. سردی کی رات تھی کہ اس کے اندر ہمیں کچھ جو ہے وہ تپش مل جائے. لعلکم تصطلون، موسیٰ علیہ السلام یہ اپنے گھر والوں کو بٹھا کے کوہ طور پہ جاتے ہیں. فلما جاءہا، جب موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے، نودیا ان بورک من فی النار و من حولہا، تو آواز دی گئی، نودیا آواز دی گئی، ان بورک من فی النار و من حولہا. اب لفظی ترجمہ یہ ہے کہ برکت ہو گئی ہے، برکت دی گئی ہے اس پر، من فی الناری جو آگ میں ہے، ومن حولہا اور جو اس کے ارد گرد ہے. وسبحان اللہ رب العالمین، اور اللہ تعالی پاک ہے تمام عیبوں سے جو رب العالمین ہے. یا موسیٰ انہ انا اللہ العزیز الحکیم، اے موسیٰ بے شک میں ہوں اللہ جو عزیز اور حکیم ہوں. موسیٰ علیہ السلام جیسے وہاں پہ پہنچے جہاں پہ آگ نظر آ رہی تھی، تو وہاں پہ آواز آئی کہ جو آپ آگ دیکھ رہے ہیں وہ اصل میں اللہ کا نور ہے، اللہ کا نور کا پردہ ہے، اور اللہ کے اس نور کے پردے کے ارد گرد اللہ تعالیٰ کے فرشتے موجود تھے. اب وہ دور سے اللہ کا نور جو ہے وہ آگ کی طرح، جیسے شعلے آگ کے نکلتے ہیں، اس طرح اس نور کے شعلے نکل رہے تھے،
और उस नूर को हदीस में आता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का पर्दा नूर है, हिजाबुहु नूर, अल्लाह ताला का वो पर्दा हिजाब अल्लाह ताला का वो नूर है। और ये आगे इंशाअल्लाह ताला सूरह कसस में आएगा कि वो एक दरख्त के अंदर से, एक दरख्त के पास जो उस वादी के अंदर था, वहां से वो नूर निकल रहा था और उसके इर्द गिर्द अल्लाह ताला के फरिश्ते थे। तो आवाज दी गई मूसा अलैहि सलाम को, ए मूसा, ये वो दुनिया की आग नहीं है, ये इस नूर के अंदर जो है वो जात भी बाबरकत है और इसके इर्द गिर्द जो फरिश्ते हैं वो भी जो है वो बाबरकत है। तो अल्लाह की जात अजीम जात है, बहुत बड़ी जात है। ये नहीं है कि अल्लाह की जात उसमें मुनहसर थी, बंद थी, कि अल्लाह नाउज़ बिल्ला इतना है जितनी वो अंदर आग थी। नहीं, अल्लाह ताला की जात बहुत अजीम जात है, बहुत बड़ी है। इसलिए अल्लाह ताला ने इसके बयान करने के बाद अगली तारीख या अगला नोट ये दे दिया कि कहीं ये ना समझ लिया जाए कि ये अल्लाह ताला ये आग की तरह है और इसमें अल्लाह ताला नहीं, यानी अल्लाह ताला उस तरह जैसे अल्लाह की शान के लायक है, दुनिया की कोई शक्ल कोई अल्लाह ताला के साथ तशबीह नहीं दी जा सकती है, ना मिसाल बयान की जा सकती है। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह की जात बाबरकत है और ये फरिश्ते भी बाबरकत हैं, और इससे ये ना समझ लिया जाए कि अल्लाह कहीं ऐसा इस आग की तरह है। नहीं, फरमाया सुबहानअल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला पाक है हर किस्म के ऐब से और वह तमाम जहानों का पालने वाला है, वो बहुत बड़ा है। ये सारे के सारे जहान, दुनिया जहान जितने हैं, ये कायनात सारी की सारी, इसको वही जो है वो पार रहा है और चला रहा है। तो ये एक आजमत बयान कर दी, गोया कि एक नोट लगा दिया कि कहीं उस पर्दे को, उस आग को, उस नूर को देख के ये मुनहसर ना हो जाए कि सिर्फ और सिर्फ ये अल्लाह है। नहीं, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफा मुतालबा कर दिया था कि अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूं, अल्लाह ताला ने कहा मूसा तुझे तो मुझे नहीं देख सकता, लन तरानी ولكن انظر الى الجبل فان استقر مكانه فسوف تراني, अच्छा पहाड़ की तरफ देखो, अगर ये अपनी जगह पे रुका रहा तो शायद आप मुझे देख सकें। जब अल्लाह ताला ने अपनी लाखों करोड़ों तजल्लियों में से कोई थोड़ी सी तजल्ली उस पहाड़ के की तो वो जो है वो नहीं बर्दाश्त कर सका था और वो जलकर जो है वो खाक हो गया, मूसा अलैहि सलाम बेहोश होकर गिर गए थे। अब यहां पे ये अल्लाह ताला की तरफ से वो उसमें बरकत दी गई थी, अल्लाह ताला की तरफ से आवाज दी गई मूसा अलैहिस्सलाम को, लेकिन वो नूर वो अल्लाह का पर्दा है। ये नहीं है कि उसमें कहा कि अल्लाह की जात मुनहसिर है उसमें, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया वा सुबहानअल्लाह रब्बिल आलमीन। आयत का तर्जमा कि फलम्मा जाअ नूदिया अन बूरिका मन फिन्नार, के बाबरकत है जो आग में है, यानी अल्लाह का वो नूर जो आग की शक्ल में था, वमन हौलहा और जो उसके इर्द गिर्द अल्लाह के फरिश्ते थे, व सुभान अल्लाह रब्बिल आलमीन। या मूसा, ए मूसा, अल्लाह की तरफ से आवाज आती है, इन्नहु अनल्लाहुल अजीजुल हकीम, मैं वो अल्लाह हूं जो गालिब है और हिकमत वाला है। अब अल्लाह की जात को जानते थे, अल्लाह ताला की जात को पहचानते थे, क्योंकि बनी इसराइल यकीनन पीछे तो अल्लाह ताला की तालीमात को जानते रहे, पीछे अल्लाह ताला की तालीमात जो है वो उन तक जो है वो पहुंचती रही हैं, तो अल्लाह की जात का पहचान तो था। मूसा अलैहिस्सलाम जब ये आवाज सुनी, या मूसा इन्नहु अनल्लाहुल अजीजुल हकीम, कुछ लोगों का ये बयान होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम गोया के उनको नबी होना उनको पहले से पता था, यह आके उनकी नबूवत का इजहार हुआ था। अब अल्लाह ताला ने यह नहीं कहा कि मूसा तुम ये है वो है, जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम मिला, फौरन समझ गए कि मैं नबी हूं, मैं रसूल हूं। बहरहाल ये सारी के सारी इज्तिहादी बातें हैं। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया वअल्क़िआसाक, ए मूसा अपनी लाठी को डाल दीजिए। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने डाल दिया, कलाम में इख्तिसार है, फलम्मा रआहा तहतज्जु कअन्नहा जान्नुन, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे हिलता हुआ देखा, कअन्नहु जानुन, गोया के वो जो है वो सांप बन गया था। अब इसमें कअन्नहु सुअबानुन मुबीन, या जैसे बहुत बड़ा अजदहा बन गया था, यानी गोया के वो लाठी हर मौके के हिसाब से
छोटा या बड़ा अजदहा बनती थी। जहां बड़ा अजदहा बना जादूगरों के सामने में, और जब अल्लाह ताला ने मौजजा बताया तो वहां जानून एक जो है वो छोटे सांप को बोला जाता है कि उस तरह करके जो है वो बनी का अन्नहा जानून और तहतज़ु हिर रहा था, यानी लाठी हिर रही थी जो उस सांप की तरह बनी। वल्ला मुदबिरा। अब मूसा अलैहिस्सलाम अभी है तो इंसान ही ना, तभी खौफ हो सकता है। और ये इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला के अंबिया आलिमुल गैब नहीं हैं। अब मूसा अलैहिस्सलाम को अगर पता होता इल्म गैब होता और वो कहते कि हाथी ये लाठी तो लाठी ही है ना, सांप तो है नहीं है, तो पीठ फेर के ना भागते। वल्ला मतलब वो जो है वो फिरे मुदबिरन, पीठ फेर के मूसा अलैहिस्सलाम मुंह पीछे मोड़ के दौड़े। वलम युअक्किब, और पीछे ना मुड़ के देखा, यानी अपने मुंह के मोड़े हुए पीठ फेर कर भागे डर के। वल्ला मुदबिरा, आवाज आई, या मूसा ला तखफ, ऐ मूसा मत डरिए, खौफ ना खाइए। गोए के अल्लाह के बताने से पता चला, मूसा अलैहिस्सलाम को अस खुद नहीं पता था, ऐ मूसा मत डरे, इन्नी ला यखाफ लदैयल मुरसलून, बेशक मेरे यहां मेरे हजूर मुरसलीन को कोई खौफ नहीं होता। इन्नी ला यखाफ लदैयल मुरसलून, मेरे यहां मुरसलीन पैगंबरों को जो भेजे जाते हैं उन्हें कोई खौफ नहीं होता है। और यहां इस खौफ का माना क्या है कि अल्लाह की तरफ से किसी बड़ा खौफ, कोई बड़ी सजा, कोई बड़ा अजाब, ये मतलब है। लेकिन अल्लाह ताला की हैबत का खौफ, जैसे क़यामत वाले दिन जब अंबिया अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला से सफारश का कहा जाएगा, आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक, तो तमाम अंबिया अल्लाह ताला की उस हैबत से डर रहे होंगे, अल्लाह ताला के जलाल से डर रहे होंगे। जबकि उस मौके पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम लोगों को फरमाएंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएं और उनके पास जाके सफारश की दरख्वास्त की जाए, तो फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानियत की सफारश करेंगे, और जिसके बाद हिसाब व किताब शुरू होगा। तो इन्नी ला यखाफ लदैयल मुरसलून का माना यह है कि मेरे यहाँ किसी अजाब का, बड़े अजाब का डर जो है वो रसूलों को नहीं होता है। इल्ला मन ज़लमा थुम्मा बदल हुस्नन बादा सुइन फइन्नी गफूरुर रहीम, इल्ला मन ज़लमा, मगर जिसने जुल्म किया, थुम्मा बदल हुस्नन, फिर इसके इवज में, फिर उस बुराई के जुल्म के इवज में हसना अच्छाई कर ली, बादा सुइन उस बुराई के बाद, फइन्नी गफूरुर रहीम, बस बेशक मैं गफूर और रहीम हूँ, मुआफ़ करने वाला और बख्शने वाला हूँ। अब यहाँ पे इल्ला से मुराद क्या है? क्या अल्लाह ताला ये कहना चाहता है कि मेरे यहाँ रसूलों को कोई खौफ नहीं होता, मगर उन रसूलों को खौफ होता है जिनसे कोई गुनाह हो गया और फिर उन्होंने तौबा कर ली, तो अल्लाह ताला गफूर और रहीम है? यानी ये इल्ला का ताल्लुक रसूलों से है, ये इल्ला हर्फ इस्तिस्ना मुत्तसिल है या मुनक़ते है? मुत्तसिल है, तो मतलब ये बनेगा कि मेरे यहाँ रसूलों को कोई खौफ नहीं होता है, हाँ उन रसूलों को खौफ होता है जिनसे कोई गुनाह हो गया और फिर उन्होंने उस गुनाह के बदले नेकी करके, तौबा करके अच्छाई कर ली, तो अल्लाह ताला गफूर रहीम है। जबकि दूसरा माना यह है कि ये इल्ला मुनक़ते है, तो अल्लाह ताला के इस कलाम का माना यह बनेगा कि मेरे यहां रसूलों को कोई खौफ नहीं है। यहां बात पूरी, आगे ये, हां जिन लोगों ने जुल्म किया, जिन लोगों ने गुनाह किए, और जुल्म से मुराद ये जुल्म है गुनाह करना। इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, शिर्क करना एक बहुत बड़ा जुल्म है। तो जिसने भी कोई जुल्म किया और फिर उसके बदले तौबा करके अच्छाइयां कर ली, तो अल्लाह ताला गफूर रहीम है, यानी उन्हें खौफ हो सकता है दूसरे लोगों में से, रसूलों में से नहीं। तो इल्ला जो है वो इस्तिस्ना के लिए नहीं, लेकिन के माने में आता है। लेकिन यानी मेरे यहां रसूलों को डर नहीं है,
लेकिन उन दूसरे लोगों को डर हो सकता है जो गुनाह करके तौबा करें और अल्लाह ताला गफूर रहीम, यानी गुनाह करके तौबा कर लें तो फिर अल्लाह का खौफ क्या हुआ? क्या फिर भी खौफ हो सकता है? हाँ, अल्लाह ने तौबा कबूल की है या तौबा कबूल नहीं की है। हाँ, गुनाह सरजद हो गया, अब अल्लाह ताला जो है हमारी तौबा कबूल करेगा या अल्लाह हमारी तौबा कबूल नहीं करेगा, ये भी एक अल्लाह का खौफ है। तो अल्लाह ने फरमाया, ए मूसा मेरे यहां मत डरे, मेरे यहां रसूल नहीं डरते हैं, वो दूसरे लोग डरते हैं जो गुनाह करते हैं और गुनाह के बाद नेकी करके उस गुनाह का बदला, बदल हुस्नन बाद सुइन, बदल तब्दील कर उस बुराई को, जुल्म को छोड़ दिया और उस जुल्म की जगह पे अच्छाइयां बक कर दी, उस बुराई को छोड़ के उसकी जगह पे हुस्नन कर लिया। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला गफूर रहीम है, फइन्नी गफूर रहीम, ए मूसा मत डरिए। गोया के खुलासा कलाम ये है, ए मूसा, अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा मत डरे, ये लाठी जो है वो मेरे हुक्म से है, अब इसको जो है वो उठा लीजिए, जैसे कि दूसरी जगह पे आ जाएगा, और वो लाठी वापस उसी तरह आ गई। फिर अल्लाह ने फरमाया, वा अदखिल यदका फी जैबिका तखरुज बैज़ा मिन गैरि सूइन फी तिस्अ आयातिन इला फिरऔन वक़ौमिही इन्नहुम कानू क़ौमन फासिकीन। और अपने हाथ को दाखिल कीजिए जैबिका, वैसे तो आजकल जो भी हम अपनी कमीज के साथ दूसरा कपड़ा लगा के चीजें उसमें रखना चाहते हैं उसको जेब बोला जाता है, पर अरबी में जो कपड़े पहने होते हैं उसके अंदर जो रास्ता होता है किसी भी जगह से उसको जेब बोला जाता है, चाहे वो आपके गले से हो या बाजू की तरफ से हो उसको जो है वो जेब बोल दिया जाता है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, वदखिल यदका फी जैबिका, गोया का अपनी बगल में या उसमें जो है जो रास्ता है कमीज से उसमें हाथ डालिए, तखरुज बैज़ा, वो हाथ जो है जब आप डालेंगे तो सफेद चमकता हुआ निकलेगा, तखरुज बैज़ा सफेद, मिन गैरि सुइन, बगैर किसी ऐब के, यानी वो जो सफेद होकर निकलेगा ये नहीं है कि कोई हाथ में बीमारी आ गई है और वो बिल्कुल सफेद हो जाएगा, नहीं, बीमारी के अलावा वो चमकने लग जाएगा। फी तीसरी आयातिन, ये उन नौ निशानियों में से निशानियां हैं, इला फिरऔन व कौमिही, जो फिरऔन और उस कौम की तरफ आपको दिए गए हैं, इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, इसलिए कि वो फासिक कौम थे, इसलिए कि वो नाफरमान कौम है, उनकी तरफ अल्लाह ताला ने नौ निशानियां बना के भेजी हैं और उन नौ निशानियों के अंदर ये निशानियां हैं कि दो निशानियां ए मूसा अलैहि सलाम जो आपको दी गई हैं, यानी नौ में से हैं ये दो निशानियां। अब यहां पे अल्लाह ताला ने दूसरी अलामत ये दिखाई कि ए मूसा अपने हाथ को डालें और निकाल के वो रोशन हो गया। कुछ रिवायात में आता है कि मूसा अलैहि सलाम का जो हुलिया बयान किया गया ना, उसमें ये कि वो गंदमी रंग के थे, यानी उनकी रंगत जो है वो गंदमी थी, थोड़ी सी स्याही मायल थी, बिल्कुल जो है वो सफेद नहीं थे, सफेद गंदमी रंग के थे। और जब गंदमी आप आदमी का यानी थोड़ा सा ब्राउन कलर हो और ब्राउन कलर से जो है वो जब हाथ रोशन होगा एक चमकते हुए लैंप की तरह, तो उसमें लगेगा कि और ज्यादा खूबसूरत लगेगा। तो हाथ एक चमकते हुए लैंप की तरह बन गया। और ये बात पीछे बयान हुई थी कि अल्लाह ताला हर दौर में ऐसे मौजज़ात देता है जो उस दौर की बड़ी चीजों का तोड़ हो। तुम फिरौन के दौर में इतने ज्यादा जादूगरों का आ जाना इस बात की दलील है कि उस दौर में जादू को बड़ी चीज समझा जाता था। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को जो मौजज़े दिए वो भी कुछ इस अंदाज के हैं कि लाठी फेंकी सांप बन गया, हाथ को निकाला तो वो रोशन हो गया। तो इस तरह करके जैसे बाजार जादू का तोड़ थे, लेकिन ये जादू नहीं थे, लेकिन जादू की तरह के बड़े मौजज़ात थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कलाम का उरूज था, तो अल्लाह ने कुरान मजीद की सूरत में अपना कलाम अता फरमाया। ईसा अलैहिस्सलाम के दौर में यूनानी हिकमत बड़ी उरूज पे थी, तो अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम को जो मौजज़ात अता फरमाए, एक मादरजात नबीने को हाथ लगाते हैं अल्लाह के हुक्म से बीना हो जाता है, और इस तरह करके। तो अलगर्ज अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये मौजज़ा है, फी तिस्अ आयात, अल्लाह ताला ने नौ निशानियां जो है वो दी हैं। अल्लाह ताला ने पीछे सूरत बनी इसराइल में फरमाया था,
وَلَقَدْ آتِيْنَا مُوسَىٰ تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, हमने मूसा अलैहिस्सलाम को 9 मौजज़े अता फरमाए थे, 9 आयत। फसअल बनी इसराइल इज जाअहुम फकाल लहु फिरौन इन्नी लाअज़ुन्नुक या मूसा मसहूरा। वो जो 9 मौजज़े थे, जो 9 तरह का अज़ाब उन पे आया था, उनमें से 2 मौजज़े ये हैं, लाठी फेंके तो सांप बन जाएंगे और हाथ को बगल में दे के निकालोगे तो रोशन हो जाए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया फी 9 आयत, ये उन 9 निशानियों में हैं, 2 निशानियां इला फिराउना, जो फिराउन की तरफ भेजे गए हैं और फिराउन के कौम की तरफ। इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, बेशक वो फिराउन और उसकी कौम फासिक कौम। फलम्मा जाअतहुम आयातुना, जब अल्लाह ताला ने फरमाया, अब जब फिराउन के पास उसकी कौम के पास हमारी आयात आ गई, फलम्मा जाअतहुम आयातुना मुबसिरतन, जब हमारी आयात उनके पास वाज़े रोशन हो के आ गई, वाज़े हो के आ गई, मुबसिरा यानी जिससे आंखें रोशन हो जाए, इस तरह की आयात आ गई, कालू हादा सहर मुबीन, कहा ये तो वाज़े जादू। अब यहाँ पे आयात से मुराद तौरात की वो पढ़े जाने वाली आयात नहीं, यानी हो सकता है वो भी हों, लेकिन आयात से मुराद मुअज्जज़ात भी लिए गए, अल्लाह ताला की निशानियां। एक तो हम कुरान मजीद भी, हर आयत भी अल्लाह ताला का मुअज्जज़ा है, अल्लाह ताला की निशानी है, लेकिन जब ये फलम्मा जाअतहुम आयातुना मुबसिरतन, यानी हमारी आयात रोशन होके आ गई, ये है कि तौरात के अहकामात नहीं बल्कि अल्लाह ताला के जो मुअज्जज़ात मूसा अलैहिस्सलाम को दिए गए थे वो आ गए फिरौन के पास रोशन। कालू हादा सहर मुबीन, बजाय मानने के उन्होंने कहा कि ये तो वाज़े जादू है। वजहदू बिहा वस्तैकनतहा अन्फुसुहुम, अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब ये आयात फिरौन और उसकी कौम के पास आए, जहदू बिहा, उन्होंने इसका इनकार किया, जहदू बिहा, इनकार कर दिया, हालांकि वस्तैकनतहा अन्फुसुहुम। अब यहाँ पे ये हाल है कि इनकार किया इस हालत में कि उनके दिल उनके नफ्स उसका यकीन कर चुके थे। जुल्मन का ताल्लुक इस जहद से है कि इनकार व जहदु बिहा जुल्मन व अलुवा, क्यों कि इस हाल में इनकार किया कि अंतर से समझ गए थे कि मूसा अलैहिस्सलाम जादू नहीं है, ये हकीकत है कि रब के रसूल हैं, अंदर से इस चीज का यकीन। वस्तैकनतहा अन्फुसुहुम, और जहद जो इनकार किया वो जुल्मन जुल्म करते हुए और वअलुवन और तकब्बुर करते हुए किया। फंजुर कैफ कान आकिबतुल मुफ्सिदीन, फंजुर, देखिए समझिए जानिए ऐसे फसाद करने वालों का अंजाम क्या हुआ। कई फकाना, कैसे था आकिबा अंजाम अल मुफ्सिदीन, ये फसाद करने वालों का, फिरौन और उसकी कौम जो फसाद मचा रहे थे, जो जमीन के अंदर फसाद कर रहे थे, उनका अंजाम क्या हुआ। वो अब अल्लाह ताला ने पूरे वाक्य को खुलासा कर दिया कि नतीजा क्या हुआ, इनकार किया उन्होंने बावजूद इसके कि अंदर से वो यकीन करते थे। यहाँ पे एक बात समझ लें, अक्सर लोगों को कहा जाता है ना, जबकि नेक अमल करो, कहा जाता है कि ये तो दिल की बात है ना, दिल से तो मुसलमान है ना, लेकिन दिल से अंदर से जो यकीन है ये काफ़ी नहीं होता है इस्लाम के लिए। ये जो ईमान और इस्लाम है इसमें 3 चीज़ें लाजिम हैं, लाजिम और मलजूम है, तीनों चीजें में जमा होती हैं तो तब जाके ईमान और इस्लाम पूरा होता है। अंदर का यकीन, जबान से इकरार और अमल से उसकी तस्दीक, अमल इकरार और यकीन, तीनों चीजें मिलके ईमान कहलाती हैं। अगर यकीन अंदर है और जबान का इकरार मौजूद नहीं है तो तब भी ईमान और इस्लाम नहीं है। अगर यकीन भी है, इकरार भी है और अमल नहीं है तो तब भी इस्लाम नहीं है, बिल्कुल अमल नहीं है। हो सकता है अल्लाह ताला उस थोड़े से रमक ईमान की वजह से कभी जहन्नम में जाके उनसे निकाल लिया जाए, मुमकिन है,
लेकिन पूरा इस्लाम और पूरा ईमान उस वक्त तक कामिल नहीं है जब तक कि तीनों चीजें जमा ना हों। तो अल्लाह ताला ने उन फिरौनियों के बारे में बारा कि अंदर से उन्हें यकीन हो गया था लेकिन इनकार कर रहे थे जालिम बन के और तकब्बुर करते हुए कि हम हैं बड़े, हमसे बड़ा कौन हो सकता है। फिर अंजाम क्या हुआ, फंदुर कैफ कान आकिबतुल मुफ्सिदीन, उनका अंजाम देखें कि उनका अंजाम क्या हुआ जो अल्लाह ताला ने दूसरी जगहों पे बयान फरमाया है। अब ये वाकये को क्यों बयान किया गया, ये वाकया इस बात की तस्दीक है कि ये कुरान, ये किताब अल्लाह की है, ये उसकी दलील आ गया है। सूरत के शुरू से लेके यहां तक अगर देखा जाए तो गोया के अल्लाह का बयान ये है कि लोगों ये आयात कुरान मजीद अल्लाह की तरफ से है, ठीक है, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ये कुरान अल्लाह की तरफ से दिए जा रहे हैं। इसकी दलील में से ये भी एक दलील है कि मूसा अलैहिस्सलाम का यूं यूं वाकया हम आपको बयान कर रहे हैं। अब मूसा अलैहिस्सलाम का वाकये की ये वाली तफासिल कहीं और से तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं सीख के नहीं आए ना, कि कहीं और से पढ़ के आए हैं, कोई हिस्ट्री की किताब है, किसने बताया है, ये सब अल्लाह ने बताया है। ये इस बात की दलील है कि ये कलाम अल्लाह का कलाम है। अल्लाह हमें समझने की तौफीक अता फरमाए। आज हम यहीं पे इन्हीं आयात पे इक्तिफा करते हैं, ये आगे की आयात इंशाअल्लाह ताला हम आइंदा क्लास में, एक दूसरा वाकया यहाँ से शुरू होता है और उस दूसरे वाकये में कुछ तफासील भी मौजूद हैं, और इस वाकये को पहला वाकया भी कुरान मजीद की तस्दीक के लिए और दूसरा वाकया हजरत सुलेमान और दाऊद अलैहिस्सलाम का शुरू होता है, वो भी इस बात की दलील में है। ये इंशाअल्लाह ताला आइंदा क्लास में पढ़ेंगे, आज हम यहीं पर इक्तिफा करते हैं। अल्लाह ताला हमें इसको जो कुछ पढ़ा गया है उसे सुनने, समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह अहसनुल जज़ा व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। व युबशिरुल मुमिनीन अल्लज़ीना यअमलूनस